वेलकम है यूट्यूब चैनल में, आप लोगों का स्वागत है। मैं नए ब्लॉग के साथ आया हुआ हूँ। अभी तो बारिश हुआ था कुछ देर पहले। अभी मैं 4 लाइन में हूँ। यहाँ पानी अभी तो कुछ कम हुआ है। अभी देखिए नदी में भी पानी बढ़ गया है। पहले का पानी ठीक था और अभी कुछ काफ़ी देर से भी पानी पड़ रहा था, अभी कुछ कम हुआ है। इसके कारण से अभी थोड़ा कम लग रहा है पानी। नहीं तो पानी का स्तर यहाँ बढ़ा हुआ था। आप पीछे भी देख सकते हैं दृश्य। गाइस यहाँ देखिए गाड़ी उड़ी है, 4 लाइन में है हम लोग। यहाँ हम लोग खड़े होकर पुल के ऊपर में खड़े होकर देख रहे हैं। अभी थोड़ी देर में ही हम लोग निकलेंगे, क्योंकि पानी छूट गया है। और गाइस अगले ब्लॉग में मिलते हैं।